दोस्तों, टेक्नोरेवियूज में आपका स्वागत है। फाइनली ASUS ने इंडिया में अपने सबसे पावरफुल एंड्रॉइड स्मार्टफोन को लॉन्च कर दिया है। यस दोस्तों, ये है ASUS का ROG Phone 3। ये मेरे ख्याल से अभी तक का एंड्रॉइड में सबसे पावरफुल स्मार्टफोन है। यस, इट इज अ गेमिंग स्मार्टफोन और बहुत सारे इंप्रूवमेंट्स आपको इस फोन में मिलते हैं और बहुत सारी चीजें मिलती है जो आपको मैं यहां पर इस वीडियो में फुल टेक्नो स्टाइल में बताऊंगा। वैसे दोस्तों, ये आपको दो वेरिएंट्स में मिलेगा। 8/128 इसका बेस वेरिएंट है और 12GB 256GB इसका हाइयर वेरिएंट आएगा। बाकी एक्स्ट्रा कुछ भी होगा वो आपको मैं डिस्क्रिप्शन कमेंट में अपडेट कर दूंगा। प्राइस के बारे में दोस्तों मुझे नहीं पता है, मुझे लगता है 40,000 के ऊपर ही शायद इसकी प्राइस हो सकती है या उसके भी ऊपर 50 के भी ऊपर जा सकता है। ये वीडियो दोस्तों आप देखते रहिए। इस वीडियो में मैं आप लोग को ASUS ROG Phone 3 की सारी जानकारी यहां पर दे देता हूं। तो यहां पे देखेंगे दोस्तों, बॉक्स कुछ इस तरीके का मिलता है। ROG Phone 3 यहां पर लिखा गया है, फुल ब्लैक बॉक्स और यहां पर साथ में ग्लोइंग आप देखेंगे, आपको इफेक्ट भी देखने को मिलता है। और पीछे की तरफ देखेंगे दोस्तों, आपको थोड़ी बहुत और इंफॉर्मेशन यहां पर मिलती है। और अगर सार वैल्यू की बात करेंगे तो हेड के लिए 0.736 वॉट्स पर किलोग्राम है और बॉडी के लिए 1.497 वॉट्स पर किलोग्राम है। तो हेड के लिए आपको थोड़ी कम मिलती है, बॉडी के लिए आपको यहां पर थोड़ी ज्यादा मिलती है। वैसे ASUS दोस्तों एक ताइवानीज कंपनी है, चाइनीज कंपनी नहीं है, तो चाइना से इनका कोई कनेक्शन नहीं है। यहां तक कि जो मैन्युफैक्चरिंग है दोस्तों इसकी इस वाले यूनिट की फिलहाल के लिए वो इंडोनेशिया है, तो वो भी चाइना नहीं है, तो अच्छी बात है। और इंपोर्ट यहां पर देखेंगे, यहां पर मुंबई का एड्रेस दिया गया है, तो कुछ इस तरीके का है। और ज्यादा वेस्ट नहीं करते दोस्तों, फटाफट से हम बॉक्स को ओपन करते हैं। तो यहां पे सबसे पहले दोस्तों एक छोटा सा बॉक्स मिलता है, इसको भी हम ओपन कर देते हैं। तो इसमें देखेंगे दोस्तों, आपको सिम इजेक्टर पिन मिल रहा है और साथ में आपको कुछ डॉक्यूमेंटेशन मिलते हैं, वारंटी कार्ड वगैरह सब कुछ यहां पर दिया गया है। और आपको ये एक बैक केस मिलता है। वैसे दोस्तों ये सिमिलर है, ROG Phone 2 में भी कुछ वैसे था, तो इसमें भी आपको कुछ वैसे मिलता है, एकदम हल्का फुल्का सा है जो कुछ इस तरीके का है। उसके बाद आते हैं हम हमारे फोन की तरफ और उसको हम यहां से निकाल देते हैं। और ये दोस्तों एक्चुअली में मुझे ROG Phone 2 जैसा फील आ रहा है, सेम टू सेम वैसे आपको यहां पर बैक मिल रहा है, लेकिन थोड़े बहुत दोस्तों उन्होंने यहां पर चेंजेस कर दिए। इस बार देखेंगे आपको पीछे ट्रिपल कैमरा सेटअप मिलता है और ये वो ROG वाला लोगो आपको यहां पर भी मिलता है। ये बैकलाइट है, मल्टी कलर से अलग अलग कलर्स आपको यहां पर दिखाई देंगे और रिपब्लिक ऑफ गेमर्स यहां पर लिखा गया है। और यहां पर देखेंगे थोड़ा और उन्होंने एक अलग डिजाइन जो वो ऐड कर दिए, जो और भी प्रीमियम इसको लुक देता है। और ये दोस्तों आपको ग्लास बैक मिलता है, लेकिन मुझे नहीं पता कौन सी गोरिल्ला ग्लास की प्रोटेक्शन है। मुझे लगता है जहां तक शायद गोरिल्ला ग्लास 5 हो सकता है, वो मुझे नहीं पता है, मैं कंफर्म करके आपको बाद में अपडेट करूंगा। और कर्व्ड एजेस आपको यहां पर देखने को मिल जाते हैं। साथ में ये 240 ग्राम्स का है और 9.8 mm के आपको थिकनेस पर मिलता है। काफी चौड़ा और काफी बल्कि आपको ये फोन मिलता है, क्योंकि दोस्तों ऑब्वियसली 6000 mAh की आपको बैटरी मिल जाती है। गेमिंग फोन है, बड़ी सी आपको डिस्प्ले, ग्लास बैक है, 5G है, इतने सारी चीजें, एड ट्रिगर्स वगैरह है। तो मेरे ख्याल से यही एक रीजन होगा इसके हैवी होने का। और थोड़ा बहुत तो आपको कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज तो करना ही पड़ेगा वैसे। और फिजिकल और की बात करेंगे दोस्तों, नीचे देखेंगे आपको टाइप सी पोर्ट मिलता है, सिंगल माइक होल यहां पर मिल रहा है और आपको 2 एंटेना बैंड्स की डिजाइन मिलती है। लेफ्ट में दोस्तों आप देखेंगे आपको ऊपर की तरफ सिम ट्रे मिलता है, यहां पर आपको सिर्फ 2 सिम कार्ड लगाने का मौका मिलता है, डेडिकेटेड माइक्रोएसडी कार्ड का स्लॉट नहीं मिलता है। और नीचे दोस्तों ये साइड माउंटेड कनेक्टर है, यहां पर दोस्तों आपको 4 अलग अलग फायदे मिल जाते हैं। इसमें USB टाइप सी पोर्ट है, जैसे कि आप इसको अगर चार्ज पे लगा के गेम खेलना चाहे लैंडस्केप मोड में, तो आप यहां पर उसका फायदा उठा सकते हैं। USB-C to HDMI का आपको सपोर्ट मिलता है, अगर आपको बड़े डिस्प्ले में आउटपुट देना है वो आप यहां पर कर सकते हैं। टाइप सी ईयरफोन्स लगा के आप यहां पर इस तरीके से अगर गेम खेलते हैं तो उसको भी आप लगा के उसका फायदा उठा सकते हैं। और साथ में वो एरो एक्टिव कूलर जो 3 है उनका, वो आप यहां पर कनेक्ट करके उसका भी यहां पर फायदा उठा सकते हैं। तो 3-4 फायदे आपको यहां पर इस कनेक्टर के यहां पर मिल जाते हैं। राइट में देखेंगे दोस्तों आपको पावर बटन मिलता है, हल्का टेक्सचर दिया उन्होंने रेड कलर का, और नीचे सेकेंडरी आपको माइक होल यहां पर मिल जाता है। और ऊपर देखेंगे वॉल्यूम अप एंड डाउन की आपको की मिलती है। लेकिन बटन्स दोस्तों काफी टेक्टाइल है, काफी मजबूत है, ऐसा चीप यहां पर फील नहीं होता है। और जो ट्रिगर्स है देखेंगे दोस्तों आपको ऊपर और नीचे की तरफ यहां पर राइट साइड में मिल जाते हैं। ये एयर ट्रिगर्स 3 है दोस्तों, और भी इंप्रूव्ड वर्जन है, मैं आगे आपको इस वीडियो में बता दूंगा। और ऊपर की तरफ देखेंगे यहां पर भी आपको तीसरा माइक होल मिल रहा है, एंटेना बैंड्स की आपको यहां पर डिजाइन दिख रही है। और पीछे की तरफ यहां पर भी आपको एक माइक होल मिलता है, मतलब इसमें क्वाड माइक्रोफोन्स मिलते हैं और ASUS की नॉइस रिडक्शन टेक्नोलॉजी के साथ में आता है, तो ये एक बहुत ही अच्छी चीज आपको देखने को मिल जाती है। और कैमरे की बम्प की बात करेंगे दोस्तों, यहां पर इतना भी ज्यादा नहीं है, थोड़ा सा ही है, तो ना ज्यादा है ना कम है, कुछ इस तरीके का आपको मिल जाता है। तो जो बिल्ट है दोस्तों, जो फीचर्स आपको मिलते हैं डिजाइन में, वो काफी कमाल के हैं। तो इसको फिलहाल के लिए रखते साइड में, देखते हैं आपको बॉक्स में यहां पर क्या कुछ मिलता है। तो यहां पे देखेंगे दोस्तों, सबसे पहले आपको एक चार्जर मिलता है। ये दोस्तों 30 वॉट का चार्जर है, जी हां 30 वॉट का चार्जर है। इससे आप अपने फोन को कुछ हद तक फास्ट चार्ज कर सकेंगे। ये आपको डोंगल मिल रहा है USB-C to 3.5 mm का, तो ऑब्वियसली इसमें 3.5 mm जैक नहीं, तो आपको इसका इस्तेमाल करना पड़ेगा। और फाइनली आपको USB टाइप C केबल मिलता है। तो ये है दोस्तों सारे बॉक्स कंटेंट। फटाफट से आते हमारे फोन की तरफ। तो
तो यहाँ पर दोस्तों हमने हमारे फोन को बूट कर दिया है, सेटअप कर दिया है और सबसे पहले अगर आपने नोटिस किया रहेगा दोस्तों तो इसमें आपको मिलता है ROG UI यस क्लोज टू स्टॉक एंड्रॉइड एक्सपीरियंस मिलेगा और एंड्रॉइड 10 आउट ऑफ द बॉक्स से। एक चीज मुझे यहाँ पर इसकी अच्छी लगती है कि गेमिंग फोन है तो उन्होंने यहाँ पर फालतू की कुछ चीज ऐड नहीं करी है, कोई भी फालतू प्री इंस्टॉल्ड एप्स यानी कि ब्लोटवेयर मुझे यहाँ पर दिखाई नहीं दे रहे। हालांकि फेसबुक वगैरह तो है, इंस्टाग्राम वगैरह है, लेकिन कोई चाइनीज एप्स यहाँ पर ऐसे उन्होंने नहीं डाला है, तो जो इंडिया में बैन है ये चीज आपको यहाँ पर अच्छी मिल जाती है। और साथ में दोस्तों एक और उन्होंने एक्सपीरियंस करने के लिए हमें एक मौका दिया है। अगर मैं आर्मरी क्रिएट ऐप ओपन करता हूं, ये सिर्फ फर्स्ट बूट पर काम करता है, तो यहां पर अगर मैं स्टार्ट करता हूं और हम स्टार्ट करके कंटिन्यू करते हैं और जब हम इसको स्कैन करते हैं बॉक्स के ऊपर के हिस्से पर आपको ये मिलता है और देखेंगे दोस्तों जैसे कि मैंने स्कैन कर दिया तो यहां पर फुल AR एक्सपीरियंस आपको मिल जाएगा और इसके थ्रू एक गेम आ जाता है, उसको आपको प्ले करना है, फिर उनके आप ROG के सोशल क्लब के पार्ट हो जाते हैं समथिंग लाइक दैट। और उसके बाद एक स्पेशल थीम होती है जिसको आप इनेबल कर सकते हैं, तो कुछ इस तरीके की चीज आपको मिलती है। तो वैसे कुछ खास है नहीं, बस ऐसी फन के लिए मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ, जिसको अगर आप चाहे तो उसका भी एक्सपीरियंस आप उठा सकते हैं। उसके अलावा दोस्तों रैम और स्टोरेज सपोर्ट की बात करेंगे तो आपको यहाँ पर LPDDR5 वाले रैम का सपोर्ट मिलता है, UFS 3.1 के स्टोरेज का सपोर्ट मिलता है। बहुत अच्छा लगा क्योंकि एक गेमिंग फोन है दोस्तों और इससे हम यही एक्सपेक्ट करते हैं, तो ये चीज आपको अच्छी मिल जाती है। साथ में आपको ऑप्टीफ्लेक्स टेक्नोलॉजी भी मिल जाती है और इसके थ्रू दोस्तों जो ऐप ओपन क्लोज की जो स्पीड होती है, ऐप में जो लोडिंग टाइम होता है ये काफी फास्ट हो जाता है, तो ये भी एक चीज उन्होंने यहाँ पर आपको दे दी है। और उसके अलावा दोस्तों आपको वाइड वन L1 मिल जाता है, साथ में गूगल कैम वगैरह का भी सपोर्ट मिलता है। प्लस अगर मैं कनेक्टिविटी की बात करूं तो ब्लूटूथ वर्जन 5.1 है, वाईफाई 6 है, डुअल बैंड GPS, डुअल बैंड 5G, ऐसे तमाम बेस्ट कनेक्टिविटी वाले आपको फीचर्स इसमें मिल जाते हैं। उसके अलावा दोस्तों स्पीकर क्वालिटी की बात करेंगे तो आपको यहाँ पर फ्रंट के अंदर डुअल फ्रंट फायरिंग स्पीकर्स मिलते हैं, वैसे ही है दोस्तों ROG Phone 2 जैसा, लेकिन यहाँ पर उसको उन्होंने थोड़ा और इंप्रूव किया है। इसमें भी दोस्तों आपको स्टेरियो साउंड का इफेक्ट मिलेगा और यहाँ पर दोस्तों आपको 7 मैग्नेट स्पीकर्स मिलते हैं यस, जिसकी वजह से आपको बेटर ऑडियो क्वालिटी मिलेगी, डिस्टॉर्शन भी काफी कम मिलेगा, बेस वगैरह भी अच्छा मिलेगा। और ये दोस्तों पावर्ड बाय डायरेक्ट है और साथ में डुअल NXP वगैरह का भी आपको सपोर्ट मिलता है। तो जो स्पीकर्स आपको यहाँ पर मिलते हैं वो हाई रेजोल्यूशन आपको ऑडियो प्रोवाइड करेंगे। यहाँ पर एक्चुअली में उन्होंने बहुत सारे फीचर्स प्रोवाइड किए, मैं आपको टेस्ट करके बता देता हूं। तो जो ऑडियो क्वालिटी दोस्तों ऑनेस्टली कहता हूं इतना ज्यादा लाउड नहीं है, लेकिन जो बेस है दोस्तों, जो एक्सपीरियंस है ऑडियो का बहुत ही अच्छा है और स्पेशली जब आप गेम खेलेंगे तो आपको मेरे ख्याल से और भी ज्यादा मजा आएगा। और साथ में दोस्तों एक और चीज ROG सेट्रा ईयरफोन्स भी उन्होंने अनाउंस कर दिया है। जी हाँ, बहुत ही प्रीमियम क्वालिटी के आपको ये ईयरफोन मिलता है, टाइप C के साथ में आता है। मैं इस पर दोस्तों एक वीडियो बनाने की सोच रहा हूं, अगर आपको डेडिकेटेड वीडियो चाहिए तो आप मुझे जरूर से कमेंट करके बताना, क्योंकि इसमें बहुत सारे प्रीमियम फीचर्स आपको मिलते हैं। तो ROG पावर्ड ईयरफोन्स भी यहां पर आ चुके दोस्तों, उसके लिए आप जरूर से स्टे ट्यून करना। उसके अलावा दोस्तों सिक्योरिटी की बात करेंगे तो आपको अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर और फेस अनलॉक दोनों मिलता है। ये देखेंगे हमने टैप किया, अनलॉक हो गया। फिर से आपको दिखाता हूं, यहां पर ये आया, हमने टैप किया, अनलॉक हो गया। काफी फास्ट है। और फेस अनलॉक देख लेते हैं, क्या बात है, फेस अनलॉक तो काफी फास्ट है। हाँ, तो बहुत ही ज्यादा फास्ट आपको ये दो चीज देखने को मिल जाती है। अब आते हैं दोस्तों यहाँ पर इसके डिस्प्ले पर, तो आपको यहाँ पर 6.59 इंच की फुल HD प्लस की एक एमोलेड डिस्प्ले मिलती है। आपको 19.5:9 का एस्पेक्ट रेशियो मिलता है। ऊपर और नीचे आपको हल्के बेजल्स भी देखने को मिल जाते हैं। अब दोस्तों एक गेमिंग फोन है, उसके हिसाब से वो बेजल्स आपको देखने को मिलेंगे, क्योंकि जब आप इस तरीके से फोन को हाथ में रख के गेम खेलते हैं तो जो एक्सीडेंटल टच होता है वो उसको प्रिवेंट करता है। इस हिसाब से उन्होंने ऊपर और नीचे आपको बेजल्स दिए। ये वैसे हमें ROG Phone 2 में भी देखने को मिला था, तो इसमें वैसे कोई नई बात नहीं है। वैसे इसमें दोस्तों आपको गोरिल्ला ग्लास 6 की प्रोटेक्शन देखने को मिल जाती है, जो बहुत ही अच्छी बात है। साथ में HDR10+ DCR-P3 कलर गैमेट के एडिशनल फीचर्स भी आपको इसमें मिल जाते हैं। लेकिन सबसे अच्छी बात ये दोस्तों कि ये इंडिया का पहला स्मार्टफोन है जिसमें आपको 144 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है, जो बहुत ही बड़ी बात है। इसका जो रिस्पॉन्स है ना दोस्तों, वो सिर्फ 1 मिली सेकेंड्स का है, जो बहुत ही ज्यादा कम है। बहुत ही स्मूथ दोस्तों आपका डिस्प्ले। मैंने एक्चुअली में 120 हर्ट्ज तक के डिस्प्ले वाले फोन का इस्तेमाल किया, लेकिन ये एक्चुअल में और भी ज्यादा स्मूथ लगता है। और इतना ही नहीं दोस्तों, आपको 270 हर्ट्ज का टच सैंपलिंग रेट भी प्रोवाइड किया है, जो बहुत अच्छी बात है। जहां पर आपको जो टच लेटेंसी है वो सिर्फ 25 मिलीसेकंड्स की होती है। मेरे ख्याल से दोस्तों बहुत ही स्मूथ डिस्प्ले है और साथ में दोस्तों काफी ब्राइट भी है, विव एंगल्स भी अच्छे, जो कलर्स वगैरह वो सब कुछ आपको अच्छे मिलते हैं। तो जो एक्सपीरियंस होगा दोस्तों आपका इस डिस्प्ले में वो बहुत ही कमाल का होने वाला है। उसके अलावा दोस्तों परफॉर्मेंस की बात करेंगे तो अब आपको बहुत ही मजा आएगा।
इसमें दोस्तों Qualcomm Snapdragon 865 प्लस वाला प्रोसेसर है। यस, Snapdragon 865 से आपको स्लाइटली बेटर मिलता है। इसका जो CPU है दोस्तों वो 3.1 गीगाहर्ट्ज पर क्लॉक्ड है, जबकि Snapdragon 865 का 2.84 गीगाहर्ट्ज पर आपको मिलता है। और GPU दोस्तों यहां पर सेम है Adreno 650, लेकिन यहां पर भी इसको उन्होंने 10% बूस्ट किया है। बाय द वे दोस्तों, इसमें आपको उनका फेमस मतलब ROG का फेमस आर्मरी क्रिएट ऐप भी देखने को मिलता है। और इस बार इसमें आपको बहुत सारे पैरामीटर्स मिल जाते हैं CPU और GPU को अपने हिसाब से ट्वीक करने के लिए, यानी कि डिस्प्ले से लेके, टच से लेके, रिफ्रेश रेट से लेके, नेटवर्क से लेके, एयर ट्रिगर से लेके, फैन स्पीड से लेके, हर एक चीज आप यहां पर अपने हिसाब से आके कस्टमाइज कर सकते हैं, जिसके थ्रू आपको बेटर गेम प्ले यहां पर देखने को मिलेगा। साथ में दोस्तों X मोड भी आपको मिलता है। ये एक्चुअली में दोस्तों कस्टमाइज करने के बाद वन टैप में आप इसको एक्टिवेट कर सकते हैं, चाहे फिर नोटिफिकेशन पैनल से कर लो, स्क्वीज मोड से कर लो या ऐप के थ्रू कर लो। ये दोस्तों आते ही आपके फोन के वॉलपेपर को भी चेंज कर देता है, पूरा रेड हो जाता है। और पीछे जो RGB आपको जो लोगो मिलता है उसमें भी अलग अलग मल्टी कलर की लाइट्स आ जाती है। इससे ये पता चलता है कि X मोड आपका एक्टिवेट हो गया है। तो इसके थ्रू दोस्तों आप बहुत ही बेहतरीन तरीके से अपनी गेमिंग को यहां पर इंप्रूव कर सकते हैं। लेकिन इतना ही नहीं दोस्तों, साथ में आपको उनका फेमस एयर ट्रिगर्स भी यहां पर देखने को मिलता है, राइट में, ऊपर और नीचे की तरफ। और ये दोस्तों एयर ट्रिगर वर्जन 3 है, जी हां, 3rd जनरेशन वाले हैं, जहां पर अल्ट्रासोनिक और मोशन सेंसर का आपको सपोर्ट मिलता है। और इस बार दोस्तों ये आपको बेटर हैप्टिक फीडबैक प्रोवाइड करेगा और साथ में लेटेंसी भी आपको यहां पर काफी कम देखने को मिलती है। यहां पर दोस्तों ये अब स्लाइड, स्वाइप और साथ में डिवाइड वाला फीचर भी लेके आ गया है। इसका मतलब लेफ्ट में जो आपको ट्रिगर मिलता है इसको आप L1 और L2 में कन्वर्ट कर सकते हैं, यानी कि इसको डिवाइड कर सकते हैं। और राइट वाला जो दोस्तों आपको मिलता है ये R1 और R2 में आप इसको कर सकते हैं। तो एक ही साइड में दोस्तों आप दो अलग अलग बटन से यहां पर डिवाइड कर सकते हैं, जो बहुत ही कूल फीचर है जो आपको यहां पर देखने को मिलता है। लेकिन दोस्तों बात अभी यहां खत्म नहीं होती है। एक गेमिंग फोन से हम यही एक्सपेक्ट करते हैं कि हमें बेटर कूलिंग सिस्टम मिले, तो इस बार इसमें दोस्तों आपको गेम कूल 3rd जनरेशन यहां पर मिलता है। जी हां, जिसमें दोस्तों आपको 6 टाइम्स लार्जर हीट सिंक मिलता है विद रीडिजाइंड कॉपर 3D वेपर चैम्बर और साथ में लार्जर ग्रेफाइट फिल्म मिलता है। इसका मतलब दोस्तों हीट डिसिपेशन आपको काफी बढ़िया मिलेगी। ये हीट को दोस्तों सरफेस पर से स्प्रेड नहीं करेगा, बल्कि इसको बाहर भी निकाल कर फेंकेगा। तो जो गेम कूल वर्जन आपको यहां पर इस बार, तो जो गेम कूल 3rd जनरेशन टेक्नोलॉजी इसमें आपको मिलती है, वो आपको और भी बेटर यहां पर कूलिंग सिस्टम प्रोवाइड करेगी। उसके अलावा दोस्तों बैटरी की बात करेंगे तो आपको यहां पर 6000 mAh की बैटरी मिल जाती है। जी हां, ROG Phone 2 जैसा इसमें भी 6000 mAh की बैटरी है, जो मुझे अच्छा लगा कि उन्होंने इसको रिटेन किया है, क्योंकि एक गेमिंग स्मार्टफोन से दोस्तों हम यही एक्सपेक्ट करते हैं। अब जब मैं डिटेल में टेस्ट करूंगा 15-20 दिन, उसके बाद मैं आपको पूरा रिव्यू दूंगा। अब आते हैं दोस्तों यहां पर इसके कैमरे पर। तो पीछे दोस्तों इस बार आपको काफी इंप्रूव्ड कैमरा सेंसर मिलता है। पीछे देखेंगे ट्रिपल कैमरा सेटअप है, प्राइमरी 64 मेगापिक्सल का है। यस, सोनी सेंसर है IMX686 वाला, जो मुझे अच्छा लगा। ये वाला सेंसर उन्होंने इस्तेमाल किया और उसमें दोस्तों आपको अप टू 8K वीडियो शूट करने का मौका मिलता है। यस, वैसे 4K भी आप निकाल सकते हैं। EIS वगैरह आपको यहां पर मिल जाता है, नाइट मोड है। उसके अलावा भी बहुत सारे कैमरे में उन्होंने फीचर्स प्रोवाइड करे। साथ में 13 मेगापिक्सल का अल्ट्रावाइड सेंसर मिलता है 125 डिग्री फील्ड ऑफ व्यू के साथ में, जो बहुत ही वाइड एरिया कवर करेगा। और उसके बाद दोस्तों 5 मेगापिक्सल का आपको मैक्रो सेंसर भी देखने को मिल जाता है। सेल्फी की बात करेंगे दोस्तों, आपको 24 मेगापिक्सल वाली सेल्फी मिलती है, f2.0 का एपर्चर है। यहां पर पोर्ट्रेट ब्यूटी वगैरह सब कुछ मिलता है। फुल HD तक मैक्स आप वीडियो शूट कर सकते हैं, EIS वगैरह मिलता है। तो सेल्फी में दोस्तों आपको यहां पर काफी डिसेंट देखने को मिलती है। तो फाइनली दोस्तों अगर मैं अपने ओपिनियन की बात करता हूं तो ऐसे तो बहुत सारी चीजें आपको बतानी है, लेकिन फिलहाल के लिए दोस्तों मेरा फर्स्ट इंप्रेशन जो है वो काफी अच्छा है। काफी बढ़िया स्मार्टफोन है, परफॉर्मेंस बहुत ही बढ़िया है, काफी फास्ट है। फिलहाल के लिए मेरे ख्याल से अभी तक का सबसे फास्टेस्ट एंड्रॉइड स्मार्टफोन है। डिजाइन दोस्तों काफी प्रीमियम है, बल्कि है, चौड़ा, वो तो आपको थोड़ा एडजस्ट करना पड़ेगा। और डिस्प्ले भी दोस्तों मुझे इसका काफी अच्छा लगा है। बाकी ओवरऑल जो गेमिंग के फीचर्स है वो सब कुछ बढ़िया है। स्पेशली बैटरी 6000 mAh की है और फास्ट चार्जिंग भी दे दिया है। तो ओवरऑल दोस्तों एक कंप्लीट पैकेज है। बाकी सब कुछ डिपेंड करता है कि क्या प्राइस पर आपको ये फोन मिलता है। कैमरा सैंपल्स मैंने आपको नहीं दिखा पाया क्योंकि वो एम्बार्गो पर था। जैसे लिफ्ट होगा आपको पूरा रिव्यू जब दूंगा तो उसमें सब कुछ और डिटेल में आपको बताऊंगा, फिर अपनी ओपिनियन भी दूंगा। वैसे क्या लगता है दोस्तों इस फोन के बारे में, वो आप मुझे जरूर से कमेंट करके बताना, लाइक करना दोस्तों। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में एक नए वीडियो के साथ। टिल देन हैव अ ग्रेट डे एंड ऑलवेज कीप स्माइलिंग।